सब्सक्राइब करें हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबाकर पाएं सभी नोटिफिकेशन। जय कर श्री बलिदान भोल सांचे दरबार के कौमारे रूप संस्थाने नारायणी नमस्तुते।
శంఖ చక్ర గదాచారేదాభరణాయుధే ప్రసీదరాజ్యమేరుదే నారాయణే నమస్తుతే గృహేవాగ్ర మహాచక్ర దశాధృతవసందరే వరాహలోపనేశ్వరే నారాయణే నమస్తుతే నృసింహరూపేణగ్రేణాంతర్యత్యాంగలోచమే త్రైలోక్యత్రాణ సహిత నారాయణే నమస్తుతే కరీటని మహావజ్రే సహస్రణేనాజలే నేత్ర ప్రాణేంద్రే నారాయణే నమస్తుతే శివభూతే స్వరూపేణ హతదేత్యా మహాబలే గౌరూపే మహారావే నారాయణే నమస్తుతే దశాకరాలవదనే శిరామాలాభిభూషణే చాముండే మందమదనే నారాయణే నమస్తుతే లక్ష్మీలజ్జే మహావిద్యే సత్యవశేషదే ధ్రువే మహారాత్రి మహావిద్యే నారాయణే నమస్తుతే నియతే సరస్వతీ వరే భూతి బాభవిదామదే నియతే త్వం ప్రసీదే నారాయణే నమస్తుతే సర్వస్వరూపే సర్వేశే సర్వశక్తి సమన్వితే భయరక్షాహినో దేవీ దుర్గే దేవీ నమస్తుతే ఏ సత్యవర్ణం సౌమ్యం లోచనత్రయభూషితం పాతునః సర్వభీతిభ్యః కాత్యాయని నమస్తుతే జ్వాలాకరాలమధ్యగమజేషాదరశోధనం త్రిశూలం పాతనో వేదే భద్రకాళీ నమస్తుతే ఇనశ్చేదేనాపూరియాజగత్ సాఖండా పాతునో దేహి పాపేభ్యో నాసుదానివ అసురాజ్వల సువాయ గర్గో జన్యేదాన్నదాభయం రోగాన్నశేషాన్నవహాన్సి దుష్టా ౌదాత్మోదే కృత్వాంబిగేత ప్రకరాదిగాన్యా విద్యాసు శాస్త్రేషు భవే గరీపే స్వాదేషు భాగ్యేషు జగాద్వదన్యా మమాద్వగర్భే మహాంధకారే విభ్రామయతే తదేవేషాం రక్షాసి యత్రాగ్రవిశాశ్చ నాగా జత్రారయోదాశ్రువరాణి యత్ర దావానలో యత్ర దశాభి మధ్యే తత్రాశ్రితాదాం పరిపాశిలేషాం విశ్వేశ్వరేతాం పరిపాశిలేషాం విశ్వాత్మకాధారయేషం విశ్వేజభంగా భవతే భవందే విశ్వాశ్రయాయే దైవాక్తి నమ్రః దేవీ ప్రసీద పరిపాలయనోర్వేద నిత్యం యథా సర్వదా దదునేవ సద్యః పాపాని సర్వజగతా ప్రథమం నయాసు ఉత్పాదపాకయమితాశ్చ మహోపసర్గాన్ ప్రణుతానాం ప్రసీదత్వం దేవీ విశ్వాదిహారిణి త్రైలోక్యవాసినామే చ లోకానామరదా భవ సిద్ధ్యోవాచ వరుణాహం దుర్గణా వరం జనమనశ్చత త్వం ప్రగద్ధం ప్రయశ్యామి జగతాముపకారకం దేవాహోజః సర్వాబాధా ప్రశమనం త్రైలోక్యశ్చాఖిలేశ్వరి ఏమేవ త్వయా కార్యం అస్మద్వారి వినాశనం దేవ్యోవాచ దేవస్వజంతరే ప్రాతే అష్టాభిశతిమే యుగే శంభానుజంబేవాన్యముత్పత్తే మహాధుర నందగోపగృహే జాతా యశోదా గర్భ సంభవ తోనాశేషామి వింధ్యా జల నివాసని పునరభ్యధిహోత్రేణ రూపేణాబ్రవీతలే అవతీర్యామి వేర్భజందాసులానవాన్ భక్షజందాసు సానుగ్రాం వేర్భజందా మహాసులాన్
రక్తాదంతా భవిష్యంతి దాడుమేక సమర్పణా తథో మా దేవతా స్వర్గే మధ్యలోకే చ మానవా సుభందోయాహరిష్యంతి సతతం రక్ప్రదంతికాం భూయశ్చాయతభాజిగ్యా మనా వృష్ట్యా మనా మధి మునిభిః సంసుతా భూమ సంప్రవిశ్యాంగజానియా తదాశ్రమేణ నేత్రాణాం నిరీక్షిష్యామి యన్మని కీర్తయిష్యంతి మనయా సదా ధీమితి మాం తదః తదహమఖిలం లోకం ఆత్మదేహ సమర్థవే భరిష్యామి సురాజాగే రాజస్య ప్రాణధారకే శాకంబరేతి విఖ్యాతం తదా హ్యస్యామ్యహం భవే తత్రైవ చ వదిష్యామి దుర్గమాజ్ఞా మహాజలం దుర్గాదేవేతి విఖ్యాతం తన్మయనామా భవిష్యతి పునశ్చాహం తదాధీనం రూపం హృద్ధా హిమాజలే రక్షాంసి భక్షిష్యామి మునీనాం ప్రాణకారణాత్ తథా మా మునయః సర్వే ధ్వజం ధ్యానం ప్రమోదయః భీమాదేవేతి విఖ్యాతం తన్మయనామా భవిష్యతి జదారుణాగ్ర త్రైలోక్య మహాభాగం కరిష్యతి తదాహం రామరం రూపం కృత్వా సంగేహపదాం త్రైలోక్యజయ వదిష్యామి మహాధరం బ్రాహ్మరేతి చ మహాలోక సదా శోషంతి సర్వతః ఇత్తం జదా యదా బాధా దానభక్తా భవిష్యతి తదా తదా వదేయాహం కరిష్యామ్యే సంశయాం. सायंकालीन आरती की इस पवित्र वेला में आप सब भक्तों का माँ भगवती के दरबार में अभिनंदन. आप सबका हार्दिक स्वागत. इस समय विश्व के कल्याण के लिए स्तोत्रों द्वारा माँ भगवती की स्तुति की जा रही है. विश्व के कल्याण में ही हम सबका कल्याण है. इस समय वैदिक मंत्रों द्वारा षोडशोपचार से विधिवत इस दिव्य गुहा के अंदर माँ भगवती की पूजा माँ की अर्चना की जा रही है. ऐसी मान्यता है कि जब माँ भगवती की पूजा होती ही पूजा के समय समस्त देवतागण भी करवत माँ भगवती की स्तुति करते हैं. आरती के इस पवित्र वेला में जो ही भक्तजन भक्ति भाव से एकाग्रचित होकर के विशुद्ध मन से माँ भगवती का ध्यान करते हैं, माँ का नाम स्मरण करते हैं, माँ भगवती की स्तुति करते हैं, माँ भगवती प्रसन्नता पूर्वक उन भक्तों की प्रार्थना को स्वीकार कर करके उन्हें वरदान देती है. आप श्री भक्तजन माँ भगवती के दरबार में विराजमान हैं. आप जो लक्ष्य लेकर घर से चले हैं उसी लक्ष्य पर अपना ध्यान केंद्रित कर करके भक्ति भाव से माँ भगवती के चरणों का ध्यान करते हुए माँ से प्रार्थना करें. माँ भगवती आप आए हुए शरणार्थ भक्तों की प्रार्थना को स्वीकार कर करके आपका आशीर्वाद दें. आपकी मनोकामना को आपके मनोरथों को पूर्ण करें. जय आरती की वेला है, बड़ी उत्तम वेला है. इस पवित्र वेला में की भगवती की आराधना अर्चना पुण्यकर्म माँ भगवती की स्तुति इसका क्षफल होता है. विद्वानों द्वारा आपके कल्याण के लिए आपके सुख समृद्धि के लिए आपके अवधि के लिए आपके उन्नति के लिए आपके दीर्घायु के लिए स्तोत्रों द्वारा माँ भगवती की स्तुति की जा रही है. जहाँ स्तोत्र वास्तव में परम कल्याणकारी ही सुख शांति सुख समृद्धि को देने वाले हैं, धन धन की वृद्धि करने वाले हैं. जो भी भक्तजन भक्ति पूर्वक इन स्तोत्रों द्वारा माँ भगवती की स्तुति करते हैं माँ की कृपा से माँ के आशीर्वाद से उन भक्तजनों के जीवन में सदा सर्वदा रिद्धि सिद्धि रहती है. वह भक्तजन वह साधक जन माँ के आशीर्वाद से जहाँ जहाँ जाते हैं वहाँ वहाँ उन्हें कार्य में सिद्धि प्राप्त होती है, धन लाभ होते हैं, उनका यश उनका मान उनकी कीर्ति बढ़ती है, वह आरोग्यता को प्राप्त होते हैं, दीर्घायु को प्राप्त होते हैं, उनकी अकाल मृत्यु नहीं होती, वह पूर्ण आयु का भोग करते हुए धर्म के मार्ग पर चलते हुए धर्मानुकूल कर्म करते हुए इसमें जगजन्य मां जगदम्बा की आराधना अर्चना करते हुए परम कल्याण को प्राप्त होते हैं. आप सभी अपना ध्यान माँ के चरण में ले जाइए और भक्ति भाव से एकाग्रचित होकर के विशुद्ध मन से इन स्तोत्रों द्वारा माँ भगवती की स्तुति कीजिए. माँ भगवती आप शरणार्थ भक्तों का कल्याण करें, आप सबका मंगल करें.
धन ओम विद्युद्धाम समाप्रभाम्रियपदे स्कंधर्थाम भेशनाम कन्याम विर्गर्भाल केट विलसत हस्ताभिरासे विदाम हस्ते शक्रकदा मम प्रभावा सिंह सदा
दुरादेव बलायन्ते स्मरत चरणं मम ऋषिर्वाच यद्भक्ताजा भगवते चण्डिका चण्डविक्रमा पश्यतामेव देवाना तत्र पाञ्जलधीयत तेऽपि देवा निरातङ्कः स्वाधिकारं यदा पुरा जज्ञभागभुजासर्वे चक्रविनिहतारयः देव्या च देव्या नेते शुभ्रदेवैर्भूयते जगद्विध्वंसनेतस्मिन् महाग्रहतुलविक्रमे निशुम्भे च महावीर्ये शेषः पातालमाययः एवं भगवते देवे सान्निध्यापे पुनः पुनः सम्भूया गुरुदे भूपा जगतः परिपालनम् तये तन्वो यथे विश्वं देव विश्वं प्रदूयते सा जाचिता च विज्ञानं दुष्टा ऋद्धिं प्रयच्छति व्याप्तं तये तदसकलं ब्रह्माण्डं मनयेश्वर महाकाल्या महाकाले महामारी स्वरूपया सेवकाले महामारी सेवसृष्टिर्भवत्या स्थितिं करोति भूतानां सेवकाले सनातने भवकाले गृह्णा सेव लक्ष्मीवृद्धिमदागृहे सेवाकाले तथा लक्ष्मीविनाशायोपजायते सुधा सम्भूयथा पुष्पे धूपगन्धादिभिः सदा ददाति वित्तं पुत्राश मलिं धर्मे गतिं सुभा ओ अत्सद्यकुञ्जिका स्तोत्र शिव उवाच शृणु देवी प्रवक्ष्यामि कुञ्जिका स्तोत्रमुत्तमम् येन मन्त्रप्रभावेण चण्डी जापः शुभो भवेत् न कवचं नर्गला स्तोत्रम् कीलकं न रहस्यकम् न सूत्रं नापि जानं च नान्यासोनवाचनम् कुञ्जिका पाठमात्रेण दुर्गा पाठफलं भवेत् अधिकयतरं देवी देवानामविदुर्लभम् गोपनीयं प्रयत्नेन स्वयोनेव पार्वती मारणमोहनमश्यं सम्भोजाननादिकम् पाठमात्रेण संसिद्ध कुञ्जिका स्तोत्रमुत्तमम् ॐ ऐं ह्रीं क्लीं चामुण्डाये विद्य ॐ ग्लौं ह्रौं क्लीं यं सः ज्वालय ज्वालय ज्वल ज्वल प्रज्वल प्रज्वल ऐं ह्रीं क्लीं चामुण्डाये विद्य ज्वल हं सङ्गं सं वत् स्वाहा नमस्ते रुद्ररूपिण्ये नमस्ते मधुमर्दने नमस्ते नवहारिण्ये नमस्ते महिषार्दने नमस्ते शुम्भहंसे च निशुम्भासघातिने याघ्रतमहे महादेवे जपं सिद्धं सदर्शने ऐङ्कारे दृष्टरूपाय ऐङ्कारे प्रतिपालिका क्लिङ्कारे कामरूपिण्ये बीजरूपे नमस्ते चामुण्डा चण्डघाते च एकारे वरदायने विशेषावयदा नित्यं नमस्ते मन्त्ररूपिणे दाधें ढुं धुजले मदने बाधे भूभागधीश्वरे क्राक्रें ढुं कालिका देवे शाद्रें सौम्ये शुभं गुरु हुं हुं हुङ्काररूपिण्ये जं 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 वनाधिने ब्राह्मीं भूम्भे वज्रे भवान्ेदे नमो नमः अङ्गं चं दं दं भं यं यं वीं दं हें वीं अं जं द्विजाग्रं द्विजाग्रं त्रोटय त्रोटय दिलितं गुरु स्वाहा ब्राह्मीं भूं पार्वते भुवना काङ्गीं भूं जयचरे तदा सान्द्रीं भूं सप्तशदे देव्या मन्दलज्जङ्गे इदं कुञ्जिका स्तोत्रं मन्दयाघर्तिः तवे अवत्यैनैव दातव्यं गोपितं रक्ष पार्वती यस्व कुञ्जिकया देवी हीणां सप्तशतं भवेत् नाथस्य जायते सिद्धि अरण्ये राधनं यथा अथ दर्गाया पद्धरस्तत नमस्ते शरण्ये जिवे सानुगम्ये नमस्ते जगद्व्यापि देवेश्वरूपे नमस्ते जगद्मङ्गपादारविन्दे नमस्ते जगद्
जय सागर गावन जा
शब्द का नाद होगा, तीन बार ओम का उच्चारण किया जाएगा। आप सभी भक्तजन भक्ति भाव से हृदय से बाहर निकाल तो लंबे स्वर से सभी ओम का पाठ करेंगे। माँ से प्रार्थना करते हुए कि हे माँ, इन स्तोत्रों द्वारा, इन मंत्रों द्वारा जो आपकी स्तुति की गई है, इसे प्रसन्नता पूर्वक स्वीकार करो। हम भक्तों का वरदान दो, हम भक्तों का कल्याण करो। सभी भक्ति भाव से माँ से प्रार्थना करते हुए ध्यान मुद्रा में तीन बार सभी एक साथ ओम का पाठ करेंगे। बंधु, माँ भगवती के नाम की महिमा बड़ी अपरंपार है। वास्तव में जो भी भक्तजन सच्चे हृदय से, विशुद्ध मन से कहीं भी इस माँ जगजन्य का ध्यान करते हैं, माँ का नाम स्मरण करते हैं, माँ भगवती स्तुति करते हैं, माँ की भक्ति करते हैं, माँ से प्रार्थना करते हैं, माँ के चरणों का ध्यान करके प्रतिदिन माँ भगवती के चरणों में नमस्कार करते हैं, इस माँ जगजन्य जगत माता की उन शरणार्थ भक्तों पर सदा सर्वदा पूर्ण कृपा बनी रहती है और माँ की कृपा से, माँ के आशीर्वाद से उन भक्तजनों के जीवन में सदा सर्वदा रिद्धि सिद्धि रहती है। वह साधक जन, वह भक्त जन जो ही मन में चिंतन करते हैं, उनकी समस्त मनोवलाषित कामना जो है वह पूर्ण होती है और सब वर्षण भक्तों का मंगल मंगल होता है। जिस स्थान पर बैठ करके आप माँ भगवती का स्तवन कर रहे हैं, ये तपस्थली है, तपो भूमि है, ये परम पवित्र स्थल जो है, इसी स्थान से होकर के माँ वैष्णो देवी ने इस गुफा के अंदर प्रवेश किया था। इस गुफा के अंदर माँ भगवती आदिशक्ति जी ही ये तीन दिव्य पिंडी को विराजमान होकर के ये तप कर रही हैं। जब घोर कलयुग आएगा
तन का प्रादुर्भाव होगा, जे प्रकट होंगी पापों का नाश करेंगी, भक्तों की रक्षा करेंगी। तो माँ भगवती आदि शक्ति इस गुहा के अंदर जो है तीन दिव्य पिंड गुरु विराजमान है। माँ भगवती का जो मूल आधार है, मूल जड़ से जे एक ही पिंडी है, जो 5.5 फुट की जो पिंडी है, चरण चरण गंगा बहती है, ऊपर आकर के तीन शक्ति बन गए, तीन स्वरूप हो गए हैं। और उन तीनों महाशक्तियों के दर्शन जो है वह पिंडी गुरु में ही माता महाकाली जो भक्तों को शक्ति देती है, शत्रु का नाश करती है, रोगों से मुक्ति देती है। माता महालक्ष्मी माँ वैष्णवी जो शरणन भक्तों को धन लक्ष्य का वरदान देती है, कार्य सिद्ध करती है, कारोबार में वृद्धि करती है, सर्वत्र जो भक्तों का मंगल मंगल करती है। माता मह सरस्वती जो शरणन भक्तों को विद्या बुद्धि का वरदान देती है। इस प्रकार से इस माँ भगवती की आराधना करने से माँ के दरबार के दरबार में आकर के इस गुहा के अंदर इन देव पिंडों के सामने नतमस्त होकर के इन तीनों माताओं का आशीर्वाद प्राप्त करने से इन तीनों देवियों की विशेष कृपा प्राप्त होती है। तीनों देवियों का आशीर्वाद प्राप्त होते हैं और वह साधक जन वे भक्त जन जो है इन तीनों शक्तियों संपन्न होकर के वह सब ओर से परम कल्याण को प्राप्त होते हैं। शारीरिक शक्ति, धन शक्ति और ज्ञान शक्ति, ये तीन शक्ति जो है ये मनुष्य के जीवन बड़ी अनिवार्य है। और ये तीनों शक्ति जो है यही ऐसा स्थान है जहाँ पर एक साथ इन तीनों शक्तियों का आशीर्वाद प्राप्त होता है, तीनों शक्तियों की कृपा प्राप्त होती है। जिस कृपा जिस आशीर्वाद से वह साधक जन जो है संपन्न होकर के सब ओर से परम कल्याण को प्राप्त होते, उनके सब कार्य जो सिद्ध होते हैं, उनके जीवन में कोई विघ्न बाधा नहीं आती है और उनका जीवन जब मंगलमय बना रहता है, इस प्रकार से वह पूर्ण आज का भोग करते हैं, उनका परलोक भी जो है वह कल्याण हो जाते हैं। जब इन तीनों देवियों की इन तीनों माताओं का जो है जो आशीर्वाद प्राप्त होते हैं, जिन पर तीनों देवियों की कृपा हो जाती। बोलो सच्चे दरबार की जय। तो माँ भगवत की आराधना जो है देवता दानव मानव संत मुनि यक्ष गंधर्व सभी जो हैं इस देवी की पूजा शक्ति उपासना करते हैं, क्योंकि शक्ति के बिना संसार का पत्थर जो है बैल ढूंढ नहीं सकता। जो चेतना के रूप में हमारे शरीर के अंदर विद्यमान है, क्योंकि कहा है ये हमारा शरीर जो है जी, इसी के अंदर जो देव जो भगवती जो है जो बैठी हुई है, जो चेतना के विराजमान है, जिससे ये शरीर का मान सम्मान है और शरीर जो शक्ति संपन्न है, नेत्र शक्ति से जो भली प्रकार से जो देखता है और इस प्रकार से कान की शक्ति सुनता है, जिभ्य की शक्ति से बोलता है और बुद्धि की शक्ति द्वारा मनन करता विचार करता है, ये सब प्रकार की शक्ति जो है जब माँ की कृपा होती है, जिस चेतना के रूप में जो है ये शरीर के अंदर जब विराजमान होती है, तो ये शरीर जो ठीक प्रकार से अपना कार्य करना प्रारंभ कर देता है। तो इस प्रकार से जो है जब जो चेतना नहीं रहती तो यही शरीर जो है मृत्यु को प्राप्त हो जाता है। या देवी चेतना रूपण संसिता नमस्तस्य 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 नमो नमः। उस शक्ति स्वरूप भगवती के चरणों में हम सब भक्तों का बार बार नमस्कार है। उस सब भूतों के अंदर सब जीवों के अंतर जो है वह चेतना के रूप में विराजमान है। उस भगवती के चरणों में हम सब भक्तों का बार बार नमस्कार है। तो मैं आपको बता रहा था कि सभी देवगण भी सब जो है देते भी जो है शक्ति की उपासना करते हैं और इस प्रकार से शक्ति के बिना संसार का पत्थर जो है हिल डुल नहीं सकता। कहते कि जिस समय कल्प के अंत में भगवान विष्णु शेषनाग की सज्जा पर जो है योग माया के अधीन होकर के दर्शन कर रहे थे, सो रहे थे। कहते कि उस समय जो है भगवान विष्णु के कान से दो असुर उत्पन्न हुए जिनका नाम था मधुर केट। मधुर केतु जो है ये दोनों असुरों का जो है भगवान विष्णु के कान से इनका प्रादुर्भाव हुआ। अब जब तीन दोनों जो थे ये इनका प्रादुर्भाव हुआ तो उन्होंने देखा कि सर्वत्र जल ही जल था, कहीं कुछ था ही नहीं। तब जो है वह जल के नीचे और चले गए, कहीं कोई आदि मिला नहीं। तब जब विचार करने गए हमारी उत्पत्ति कैसे हुई, हमारी जननी कौन है, दोनों विचार करते हैं हमारी जननी कौन है, हमें क्या करना है। तब जब कहते हैं कि आकाशवाणी हुई कि तब करो तब करो, तब जब दोनों निर्णय लिया कि माँ भगवती आदि शक्ति ही हमारी जननी है, हम उसी की आराधना करते हैं। तो कहते हैं कि तीनों असुर ने जो है मधुर केतु ने दोनों ने जो है
माँ भगवती को प्रसन्न करने के लिए बड़ी घोर तपस्या की, तब किया और ऐसी तपस्या की कि माँ भगवती प्रसन्न होकर के उनके सामने साक्षात प्रकट हो गई और प्रकट होकर के उन दोनों असुरों से स्वयं जाकर के पूछा कि आपकी भक्ति से, असुरो मैं आपकी भक्ति से प्रसन्न हूं, बरम रोही आपकी जो इच्छा हो आप मुझसे वरदान प्राप्त कर सकते हो। ऐसी ही भक्ति होनी चाहिए कि देव स्वयं आकर के पूछे कि बेटा आप चाहते क्या हो। ऐसी उन्होंने भक्ति की, मां को प्रसन्न किया, ऐसे साक्षात्कार हुआ तो दोनों उसके दर्शन किए, बड़े प्रसन्न हुए, मां के दर्शन हुए हैं, मां के चरणों में दोनों ने दंडवत प्रणाम किया, फिर दोनों खड़े होकर के दोनों हाथ जोड़ करके भाई मां की स्तुति करते हैं, फिर मां से कहते कि मां आप तो सब जानती हैं, फिर भी यदि आप हमसे पूछना चाहते हैं तो मां हमें कोई भी देवता, कोई भी असर, कोई भी हमें युद्ध में पराजित न कर सके, कोई हमें मार न सके, हमें जो है आप इच्छा मृत्यु का वरदान दीजिए, हम जब चाहे स्वयं जो है जब चाहे तो ही हमारी मृत्यु हो, हम स्वयं मृत्यु को स्वीकार करें तो हमारी मृत्यु हो, नहीं तो नहीं, ऐसा वरदान जो दोनों असुरों ने जो है माँ से मांगा। तब माँ ने कहा कि ठीक है तथास्तु, ऐसा ही होगा, आप जब जो स्वयं जो है मृत्यु स्वीकार करोगे तो ही आपकी इच्छा से ही आपकी मृत्यु होगी। तो माँ ने उनको इच्छा मृत्यु का वरदान दे दिया, वरदान देकर उन्हें आशीर्वाद देकर के माँ अंतर ध्यान हो गए। अब दोनों असुर जो है शक्ति संपन्न हो गई और विचार करने लगे, हमने तो माँ को भी ठग लिया। कैसे ठग लिया कि कौन व्यक्ति है, क्योंकि प्रत्येक जीव जो जीना चाहता है, कोई मरना तो चाहता ही नहीं, सब जीना चाहते हैं, तो इसलिए हम क्यों अपनी मृत्यु स्वीकार करेंगे। और माँ ने हमको वरदान दे दिया इच्छा मृत्यु का, परंतु ये भगवती महामाया है, इस महामाया के द्वारा ही सारा यज्ञ तुझे है ये मोहित किया गया है। ज्ञानी नवचेता से देवी भगवती सा भला दा कृष्ण मोहाय महामाया प्रजस्यति। बड़े बड़े ज्ञानी, बड़े बड़े तपस्वी जो है उनको भी माँ ने जो है मोह के गहरे गर्त में गिरा दिया, फिर सामान्य मनुष्य का कहने किया, और देते कहते हमने तो उसे ठग लिया, इच्छा मृत्यु का वरदान प्राप्त कर लिया, अब तो हमें कोई देवता पराजित कर नहीं सकते, हम जो अपनी स्वयं मृत्यु स्वीकार करेंगे क्यों, और इस प्रकार से अब तो हम देवताओं को छोड़ेंगे भी नहीं, तो लोके में हमारा राज्य होगा। अब दोनों असुरों को अपनी शक्ति और अभिमान हो गया, क्योंकि हमने तप किया, तप करके शक्ति प्राप्त कर ली, इच्छा मृत्यु का वरदान प्राप्त कर लिया, अब हमारा सामना कौन कर सकता है। अब दोनों इधर उधर जो घूमने लगे, देखने लगे किसके युद्ध करें, तब उनकी दृष्टि जो थी भगवान विष्णु के नाभि कमल पर विराजमान जो है ब्रह्मा पर पड़ी। ब्रह्मा को देखा, दोनों असुर ब्रह्मा के पास गए और कहा कि ब्रह्मा हमारे साथ युद्ध करो। जब व्यक्ति शक्ति संपन्न हो जाता है, उस पद की प्राप्ति हो जाती है, फिर उसकी भाषा भी कुछ चेंज हो जाती है। अब जो है ओ ब्रह्मा हमारे साथ युद्ध करो। ब्रह्मा घबराए, दोनों असुर इतने शक्तिशाली हैं, उधर से वरदान भी उन्होंने प्राप्त कर लिए है, ये तो मुझे खा जाएंगे, जो मार जाएंगे मुझे, क्या करो कहां जाऊं। तो असुर कहते हैं कि यदि हमारे साथ युद्ध नहीं कर सकते तो हमारी दासता स्वीकार करो, कहो कि मैं तुम्हारा दास हूं और इस स्थान पर आपको बैठने का कोई अधिकार नहीं है। आप जो दोनों असुर जो उसको जब भयभीत करने लगे, तब जो है ब्रह्मा घबराए, अब क्या करो कहां जाऊं। अब जो है कहते हैं आप कमल की नाल जो है उसके सारे नीचे उतरते हैं, भगवान विष्णु के पास पहुंचे, भगवान विष्णु विशेष नाग की सज्जा पर जो है वह सो रहे हैं, वह भी जग नहीं रहे हैं। ब्रह्मा ने बड़ा हिलाया डुलाया, बड़ा प्रचोदन किया, जे जग जाए मेरी सहायता करें, जो तो मार देंगे, तो जो है नहीं जगे। तो कहते उस समय ब्रह्मा ने इसी माँ भगवती का स्तवन किया, माँ का स्मरण किया, माँ को याद किया संकट काल में, भगवती का स्मरण किया कि माँ आप ही सृष्टि करता है, आप ही पालन करते हैं, आप ही संहार करती ही, मुझको भगवान विष्णु को भगवान शिव को ये शरीर देह धारण करवाने वाले भी आप ही हमें उत्पन्न किया, तो फिर माँ इन असुरों को उत्पन्न क्यों कर दिया, यदि इनको किया है तो फिर माँ भगवान विष्णु को जगा दो, जगा दो और इन दोनों असुरों को अब मोहित कर दो और भगवान विष्णु में ऐसी बुद्धि डालो ताकि जो है युद्ध में इनको पराजित करें, इनको मारें,
नहीं तो जब मुझे मार देंगे, इनको क्यों उत्पन्न कर दिया, क्या जब आप जो है इस प्रकार से मेरा मजाक लेना चाहते हो, जब मुझे मारेंगे। तो कहते कि उस समय जो है ब्रह्मा ने अनेक प्रकार से माँ की स्तुति करते इस प्रकार प्रार्थना की, और ब्रह्मा की प्रार्थना से माँ प्रसन्न हुई। अव्यक्त जन्मा भगवती जो है जो निद्रा के रूप में जो भगवान विष्णु के अनुभव शक्ति है, जो भगवान विष्णु के नेत्रों से बक्षस्थल से निकलकर सामने भक्त जन्मा सामने खड़ी हो गई, और जो है भगवान विष्णु जो थे निद्रा से जाग उठे। कैसे? माँ की कृपा से। हम रात को सोते, सुबह उठना कि नहीं उठना है इसका कोई पता नहीं है। यही जो है हमारे शरीर को हमारी चेतना जो चलाती है, जो माँ जो है सबके अंदर चेतना के रूप में विराजमान है। तो उस समय जो है भगवान विष्णु जैसे ही जगते हैं तो सामने देखते दोनों असुर जो है ब्रह्मा को मारने का उद्योग कर रहे हैं। तब जब भगवान विष्णु उठे और सीधे दोनों असुरों के साथ बहुत युद्ध करने लगे। अब कहते कि 5000 वर्ष तक जो है भगवान विष्णु और असुरों के साथ युद्ध करते रहे, परंतु वह असुर जो थे भगवान विष्णु से पराजित नहीं हुए। अब भगवान विष्णु विचार करने लगे कि इतने समय से मैं इनसे युद्ध कर रहा हूं, ये थकते नहीं है, मेरे से ये पराजित होते नहीं है, कारण क्या है? तब भगवान विष्णु ने उन दोनों असुरों से कहा, देखो मैं इतने समय से आपसे अकेले युद्ध कर रहा हूं, आप दो योद्धा हैं, बार बार विश्राम कर लेते हो, और मैं अकेला निरंतर आपके साथ जो है 5000 वर्ष से युद्ध कर रहा हूं, अब जो है मुझे थोड़ा विश्राम करने दीजिए, उसके बाद जो है फिर युद्ध करेंगे। तब नसु ने कहा ठीक है विष्णु, आप विश्राम कर लो, फिर युद्ध भूमि में आ जाओ। तब जो है असुर जो थोड़ी वहां दूर चले गए, और भगवान विष्णु एकांत बैठ करके उन्होंने ध्यान लगाया और देखा जाना कि कारण क्या है, जे मेरे से पराजित क्यों नहीं हो रहे हैं। जब कारण जाना कि मां ने ही इनको इच्छा मृत्यु का वरदान दिया है, तो मैं कैसे मार सकता हूं। तब कहते उस समय भगवान विष्णु ने मां भगवती का स्मरण किया, मां को याद किया कि मां कि जब आपने जो है इन दोनों असुरों को इच्छा मृत्यु का वरदान दे दिए हैं, तो मैं भला इनको कैसे मार सकता हूं। माँ अब कृपा करो, इन दोनों असुर को मोहित कर दो, और मैं जी स्वयं जो है अब जो है अपनी मृत्यु स्वीकार करें, मेरे हाथों द्वारा अपनी मृत्यु स्वीकार कर लें, अब ऐसे असुरों को मोहित कीजिए, आपके बिना मैं कुछ नहीं कर सकता। उस समय कहते हैं कि माँ ने कहा कि अब आप जाइए युद्ध क्षेत्र में, और मैं वहीं पर आ रहे। कहते हैं सामने असुर हैं, भगवान विष्णु हैं, और सामने से माँ भगवती भी प्रकट होगी। बोले सच्चे दरबार की जय। माँ भगवती के स्वरूप को देख करके दोनों असुर जो हैं ऐसे मोहित हुए कि बुद्धि काम ही नहीं कर पाई, ऐसे मोहित हुए। तब भगवान विष्णु ने दोनों असुर ने कहा कि देखो आप इतने शक्तिशाली हैं, प्रशंसा की, इतने शक्तिशाली इतने योद्धा हैं, मैं 5000 वर्षों तक आपसे निरंतर युद्ध कर रहा था, मैं आपको पराजित नहीं कर पाया, आप इतने योद्धा हैं, इतने वीर पुरुष हैं, मैं आपकी वीरता पर प्रसन्न हूं, इसलिए आप जब मुझसे कोई वरदान मांग लीजिए, मैं वरदान देने के लिए तैयार हूं आपको। तो दोनों असुर को जब भगवान विष्णु ने कहा कि आप मुझसे वरदान मांगो, तब दोनों असुर जो है भगवान विष्णु कहते हैं, विष्णु क्या कहते हो, हम को भिखारी नहीं, भिक्षुक नहीं है, हम तो दाता हैं, हम तो देने वाले हैं, हमसे मांगो। आप जो है 5000 वर्षों से हमारे से युद्ध कर रहे थे, हम तो बारी बार विश्राम करते थे, परंतु हम निरंतर हमारे से युद्ध करते रहे, हम आपकी वीरता पर प्रसन्न हुए। दोनों असुर कह रहे हैं आपकी वीरता पर हम प्रसन्न हुए, और हमसे अब वरदान मांगिए। तो भगवान तो इसी समय की प्रतीक्षा में थे, कब मुझे मौका मिले। तब भगवान विष्णु का ठीक है, यदि आप मुझे ही वरदान देना चाहते हैं, तो मुझे दूसरे किसी वरदान से कुछ लेना देना नहीं, आप जो दोनों जो हैं, दोनों असुर जो हैं, आप दोनों मेरे हाथों से अपनी मृत्यु स्वीकार कर लो, यही मेरा वरदान है। बोलो सच्चे दरबार की जय। दोनों असुर जब धोखे में आ गए, और फिर सोचने लगे जी हमने क्या बोल दिया, सामने माँ भी विराजमान है, जे भगवती महामाया कब बुद्धि को कब भ्रमित कर दे, पता नहीं चलता, बड़े बड़े ज्ञानी बड़े बड़े मेधावी व्यक्ति जो हैं ऐसे भूल कर बैठते हैं, बोलते बोलते जो है ऐसा शब्द मुख से निकल जाए, कोई ऐसा कर्म हो जाते हैं जिससे उसकी सारी कीर्ति मिट्टी में मिल जाती है, पता नहीं चलता कि बुद्धि ने क्या निर्णय ले लिया। इसकी कृपा हो जाए तो बुद्धि बिल्कुल ठीक निर्णय करती है, इसकी कृपा ना हो तो बुद्धि ना जाने क्या अनर्थ करते है।
इसलिए कहते हैं कि माँ की आराधना, माँ की अर्चना, माँ की पूजा ये सब ओर से यश को, मान को, कीर्ति को देने वाली। अब जो है अस ने कहा, जब दुख में आ गया, उन्होंने कहा ठीक है हम आपको जो वरदान देते हैं परंतु हमारा भी वरदान है, आपने हमसे भी पहले आपने कहा था वरदान मांगने के लिए, इसलिए हम भी अपना वरदान मांगने हैं, मांगते हैं। कि उन्होंने देखा कि सर्वत्र जल ही जल है, तो उसने कहा कि जहाँ सूखा हो, जहाँ जल ना हो, वहीं पर हमारा वध करो। तब भगवान विष्णु ने अपनी माया द्वारा जो है ऐसा जो है माया फैलाई कि सर्वत्र सूखा सूखा उनको दिखाई दिया। तो उन्होंने कहा कि अब दोनों अपने मस्तक मेरी जंगा पर रख दो। तब दोनों असुरों ने अपनी मृत्यु स्वीकार करते हुए अपने मस्तक जो थे भगवान विष्णु की जंगा पर रख दिए, और भगवान विष्णु सुदर्शन चक्र द्वारा उन दोनों के मस्तक काट दिए। बोलो सच्चे दरबार की जय। इस प्रकार से माँ की कृपा से जो है उस समय ब्रह्मा विष्णु के द्वारा प्रार्थना करने पर जो संकट जो था जो ब्रह्मा पर आया, भगवान विष्णु पर आया, तो उस संकट से जो इनको मुक्ति मिली। इस प्रकार दोनों असुर जो है माँ की कृपा से भगवान विष्णु के द्वारा मारे गए। बोलो सच्चे दरबार की जय। इसलिए जो भगवती जो सर्वशक्तिमान है, जब जिस कार्य को देवता नहीं कर पाते उस कार्य को जो माँ भगवती करती है, जिन देवताओं को जो है देवता पराजित नहीं कर पाए उन देवताओं को माँ ने पराजित किया है। इसलिए जे माँ सर्वमान्य है, सर्व पूज्य है, जो इसके शरणक धोकर की पूजा करते हैं, माँ की आराधना अर्चना करते हैं, उनका वंश, उनका कुल जो है कभी कोई उनके कुल में उनके वंश में कोई विघ्न बाधा नहीं आती। और जब तक जे सृष्टि, जे पृथ्वी, जे आकाश, जे सूर्य चंद्रमा जो है जे गतिमान रहते हैं, तब तक जो है उनका वंश जो धर्म के मार्ग पर चलता हो, धर्मानुकूल कर्म करता होगा, परम कल्याण को प्राप्त होता। बोलो सच्चे दरबार की जय। अभी भजन की बेला है, मैं निवेदन कराऊं श्री जयपाल से माँ के चरणों में एक भजन प्रस्तुत करेंगे। आप सभी भक्तों से कीर्तन में सहयोग देना, सब मिलकर उन्हें ताली बजाते हुए श्री जयपाल जी। जय करावली दल बोल सच्चे दरबार की जय। जय दुर्गे आदि भवानी, जय दुर्गे आदि भवानी, मैया दुर्गे आदि भवानी, मैया दुर्गे आदि भवानी, जय जय दुर्गे आदि भवानी, जय जय दुर्गे आदि भवानी, मैया दुर्गे आदि भवानी, मैया दुर्गे आदि भवानी, कर मेरा उद्धार दुर्गे आदि भवानी, कर मेरा उद्धार दुर्गे आदि भवानी, मां कर मेरा उद्धार दुर्गे आदि भवानी, मां कर मेरा उद्धार दुर्गे आदि भवानी, जय जय दुर्गे आदि भवानी, जय जय दुर्गे आदि भवानी, मैया दुर्गे आदि भवानी, मैया दुर्गे आदि भवानी, कर मेरा उद्धार दुर्गे आदि भवानी, कर मेरा उद्धार दुर्गे आदि भवानी, मां कर मेरा उद्धार दुर्गे आदि भवानी, मां कर मेरा उद्धार दुर्गे आदि भवानी। सारे सभी हाथ खोलकर गए, ढीले ताले नहीं, ताले के बाद मां के दरबार तक पहुंचे। एक बार सही भक्तजन अपने अपने हाथ ऊपर उठा करके सभी माँ के चरणों में अपने अपने हाजिरी दीजिए। हाथ सभी ऊपर, माँ भगवती आप भक्तों की हाजिरी स्वीकार करें, आपकी झोलियाँ भरे, आपकी मर्यादा पूरी करें, आपका जीवन खुशियों से भद्रता चल सके। शेरावाली जग जननी पर्वत जी महारानी, शेरावाली जग जननी पर्वत जी महारानी, तेरी कृपा नाल ही होवे मधुर दास दीवानी, तेरी कृपा नाल ही होवे मधुर दास दीवानी, तेरी बोला जय जयकार दुर्गे आदि भवानी, तेरी बोला जय जयकार दुर्गे आदि भवानी, दुर्गे आदि भवानी, जय दुर्गे आदि भवानी, मैया दुर्गे आदि भवानी, मैया दुर्गे आदि भवानी, कर मेरा उद्धार दुर्गे आदि भवानी, कर मेरा उद्धार दुर्गे आदि भवानी, मां कर मेरा उद्धार दुर्गे आदि भवानी, मां कर मेरा उद्धार दुर्गे आदि भवानी, वैष्णो जगत दी अंबे सबनु बोलन वाली, वैष्णो जगत
भवन बोड़न वाली अद्भुत तेरा भवन निराला हर थाते हरियाली अद्भुत तेरा भवन निराला हर थाते हरियाली कर दे मेरा बेड़ा पार दुर्गे भवानी कर दे बेड़ा पार दुर्गे भवानी हाँ जय जय दुर्गे भवानी जय जय दुर्गे भवानी मैया दुर्गे भवानी मैया दुर्गे भवानी कर मेरा उद्धार दुर्गे भवानी ओ कर मेरा उद्धार दुर्गे भवानी मां कर मेरा उद्धार दुर्गे भवानी ओ कर मेरा उद्धार दुर्गे भवानी संकट बीच पुकारिया जिसने उसका कष्ट मिटाया संकट बीच पुकारिया जिसने कष्ट मिटाया बड़े बड़े अहंकारियां नु मैया तू चरनी लाया बड़े बड़े अहंकारियां नु मैया तू चरनी लाया देखे सपने विच दीदार दुर्गे भवानी देखे सपने विच दीदार दुर्गे भवानी जय जय दुर्गे भवानी जय जय दुर्गे भवानी मैया दुर्गे भवानी मैया दुर्गे भवानी कर मेरा उद्धार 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 दुर्गे भवानी पापा लिए तेरे दर से विष्णु चमर चुलावे गुफा वालिए तेरे दर से विष्णु चमर चुलावे गुफा वालिए तेरे दर से विष्णु चमर चुलावे गुफा वालिए तेरे दर से विष्णु चमर चुलावे नाच करण गंधर्व ते नाले ब्रह्मा वेद सुनावे नाच करण गंधर्व ते नाले ब्रह्मा वेद सुनावे पर दे सपना दे भंडार दुर्गे भवानी पर सब दे भंडार दुर्गे भवानी मां जय जय दुर्गे भवानी जय जय दुर्गे भवानी मैया दुर्गे भवानी मैया दुर्गे भवानी मां कर मेरा उद्धार दुर्गे भवानी कर मेरा उद्धार दुर्गे मां कर मेरा उद्धार दुर्गे भवानी मां कर मेरा उद्धार दुर्गे भवानी जन्म जन्म दे महामूर्ख कदर की जानन तेरी जन्म जन्म दे महामूर्ख कदर की जानन तेरी हाथ जोड़ के चमन पुकारे सुनो अर्ज एक मेरी हाथ जोड़ के चमन पुकारे सुनो अर्ज एक मेरी तेरे चरण नाल प्यार दुर्गे भवानी तेरे चरण नाल प्यार दुर्गे भवानी मां जय जय दुर्गे भवानी दुर्गे भवानी मैया दुर्गे भवानी कर मेरा उद्धार दुर्गे भवानी कर मेरा उद्धार दुर्गे भवानी मां कर मेरा उद्धार दुर्गे भवानी मां कर मेरा उद्धार दुर्गे भवानी जय जय दुर्गे भवानी जय जय दुर्गे भवानी मैया दुर्गे भवानी मैया दुर्गे भवानी कर मेरा उद्धार दुर्गे भवानी कर मेरा उद्धार दुर्गे भवानी मां कर मेरा उद्धार दुर्गे भवानी मां कर मेरा उद्धार दुर्गे भवानी जयकारा शेरावाली दा बोल सच्चे दरबार की जय ਵਜਨ ਪ੍ਰਸਤੁਤ ਕਰਨ ਦੇ ਸ਼੍ਰੀ ਮਨਿੰਦਰ ਜੀ ਜੈਕਾਰਾ ਸ਼ੇਰੇ ਵਾਲੀ ਦਾ ਬੋਲ ਸੱਚੇ ਦਰਬਾਰ ਕੀ ਜੈ ਸ਼ੇਰਾ ਵਾਲੀ ਮਾਂ ਜੋਤਾ ਵਾਲੀ ਮਾਂ ਮੇਰਾ ਵਾਲੀ ਮਾਂ
ਜਿਨ੍ਹੇ ਕਈ ਦੇ ਬੇੜੇ ਪਾਰ ਤਾਰੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਦਾ ਜਪ ਬੰਦਿਆ ਕਈ ਦੇ ਬੇੜੇ ਪਾਰ ਤਾਰੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਮਾਦਾ ਜਪ ਬੰਦਿਆ ਜਿਨ੍ਹੇ ਕਈ ਦੇ ਬੇੜੇ ਪਾਰ ਤਾਰੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਮਾਦਾ ਜਪ ਬੰਦਿਆ ਜਿਨ੍ਹੇ ਕਈ ਦੇ ਬੇੜੇ ਪਾਰ ਤਾਰੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਮਾਦਾ ਜਪ ਬੰਦਿਆ ਮੰਗੀਆਂ ਮੁਰਾਦਾ ਪਾਂਦੇ ਸਾਰੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਦਾ ਜਪ ਬੰਦਿਆ ਮੰਗੀਆਂ ਮੁਰਾਦਾ ਪਾਂਦੇ ਸਾਰੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਮਾਦਾ ਜਪ ਬੰਦਿਆ ਮੰਗੀਆਂ ਮੁਰਾਦਾ ਪਾਂਦੇ ਸਾਰੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਮਾਦਾ ਜਪ ਬੰਦਿਆ ਮੰਗੀਆਂ ਮੁਰਾਦਾ ਪਾਂਦੇ ਸਾਰੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਦਾ ਜਪ ਬੰਦਿਆ ਜਿੰਨੇ ਕਈ ਦੇ ਬੇੜੇ ਪਾਰ ਤਾਰੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਮਾਦਾ ਕਲੀਏ ਦੇ ਫੁੱਲੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਦਾਗੇ ਨੂਰੇ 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 ਹੋ ਨਦੀਏ ਤੇ ਨਾੜੂ ਵਿੱਚ ਉਸ ਦਾ ਸਰੂਰੇ ਨਦੀਏ ਦੇ ਨਾੜੂ ਵਿੱਚ ਉਸ ਦਾ ਸਰੂਰੇ ਹੋ ਨਦੀਏ ਤੇ ਨਾੜੂ ਵਿੱਚ ਉਸ ਦਾ ਸਰੂਰੇ ਨਾਲੋਂ ਉਸ ਦਾ ਸਰੂਰੇ ਹੋ ਜੀ ਚਾਰ ਚਫੇਰੇ ਨੇ ਨਜ਼ਾਰੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਮਾਦਾ ਜਪ ਬੰਦਿਆ ਜੀ ਦੇ ਚਾਰ ਚਫੇਰੇ ਨੇ ਨਜ਼ਾਰੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਮਾਦਾ ਜਪ ਬੰਦਿਆ ਜਿੰਨੇ ਕਈ ਦੇ ਬੇੜੇ ਪਾਰ ਤਾਰੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਮਾਦਾ ਜਪ ਬੰਦਿਆ ਜਿੰਨੇ ਕਈ ਦੇ ਬੇੜੇ ਪਾਰ ਤਾਰੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਮਾਦਾ ਜਪ ਬੰਦਿਆ ਮੰਗੀਆਂ ਮੁਰਾਦਾ ਪਾਂਦੇ ਸਾਰੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਮਾਦਾ ਜਪ ਬੰਦਿਆ ਮਲਿਆਲੇ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਕੀ ਤੂੰ ਕਦੇ ਵੀ ਨੀ ਗੋਲਿਆ ਮਲਿਆਲੇ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਕੀ ਤੂੰ ਕਦੇ ਵੀ ਨੀ ਗੋਲਿਆ ਮਲਿਆਲੇ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਕੀ ਤੂੰ ਕਦੇ ਵੀ ਨੀ ਗੋਲਿਆ ਮਲਿਆਲੇ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਕੀ ਤੂੰ ਕਦੇ ਵੀ ਨੀ ਟੋਲਿਆ ਹੋ ਮਾਇਆ ਦੇ ਜੰਜਾਲੇ ਵਿੱਚ ਕਾਇਆ ਕੀ ਤੂੰ ਰੋਲਿਆ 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 ਹੋ ਜਾਣੇ ਕੰਨੇ ਨਹੀਂ ਉਹ ਮਹਿਲ ਤੇ ਮਨਾਰੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਮਾਦਾ ਜਪ ਬੰਦਿਆ ਜਾਣੇ ਕੰਨੇ ਨਹੀਂ ਉਹ ਮਹਿਲ ਤੇ ਮਨਾਰੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਮਾਦਾ ਜਪ ਬੰਦਿਆ ਜਿੰਨੇ ਕਈ ਦੇ ਬੇੜੇ ਪਾਰ ਤਾਰੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਮਾਦਾ ਜਪ ਬੰਦਿਆ ਜਿੰਨੇ ਕਈ ਦੇ ਬੇੜੇ ਪਾਰ ਤਾਰੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਮਾਦਾ ਜਪ ਬੰਦਿਆ ਮੰਗੀਆਂ ਮੁਰਾਦਾ ਪਾਂਦੇ ਸਾਰੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਮਾਦਾ ਜਪ ਬੰਦਿਆ ਜਿੰਨੇ ਮੁਰਾਦਾ ਪਾਂਦੇ ਸਾਰੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਮਾਦਾ ਜਪ ਬੰਦਿਆ ਪਾਪੀਏ ਤੇ ਦੁਸੇ ਕੀ ਜੋ ਪਲ ਚ ਮਰੋੜਦੀ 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 ਹੋ ਪਗਤੇ ਦਾ ਆਖਾ ਮਾਤਾ ਕਦੇ ਵੀ ਨੀ ਮੋੜਦੀ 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 ਹੋ ਚੱਟ ਬਿਗੜੇ ਦੇ ਕਾਜ ਨੇ ਸਵਾਰੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਮਾਦਾ ਜਪ ਬੰਦਿਆ ਚੱਟ ਬਿਗੜੇ ਦੇ ਕਾਜ ਨੇ ਸਵਾਰੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਮਾਦਾ ਜਪ ਬੰਦਿਆ ਜਿੰਨੇ ਕਈ ਦੇ ਬੇੜੇ ਪਾਰ ਤਾਰੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਮਾਦਾ ਜਪ ਬੰਦਿਆ ਜਿੰਨੇ ਕਈ ਦੇ ਬੇੜੇ ਪਾਰ ਤਾਰੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਮਾਦਾ ਜਪ ਬੰਦਿਆ ਮੂੰਹੋਂ ਮੰਗੀਆਂ ਮੁਰਾਦਾ ਪਾਂਦੇ ਸਾਰੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਮਾਦਾ ਜਪ ਬੰਦਿਆ ਮੰਗੀਆਂ ਮੁਰਾਦਾ ਪਾਂਦੇ ਸਾਰੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਮਾਦਾ ਜਪ ਬੰਦਿਆ ਹਾਂ ਸ਼ਰਦਾ ਦੇ ਕੰਨੇ ਕੀਤਾ ਜਿਸਨੇ ਵੀ ਯਾਦੇ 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 ਉਹ ਸੁਣੀ ਲੈਂਦੀ ਪਲੇ ਇੱਥੇ ਉਹਦੀ
फरियादे सुन लैंदी पलै च ओदी फरियादे सुन लैंदी पलै च ओदी फरियादे सुन लैंदी पलै च ओदी फरियादे ओ बिंदी कुसगी भी झूठे नहीं लारे तू नाम मादा जप बंदे बिंदी कुसगी भी झूठे नहीं लारे तू नाम मादा जप बंदे जिन्ने कई दे बेड़े पार तारे तू नाम मादा जप बंदे जिन्ने कई दे बेड़े पार तारे तू नाम मादा जप बंदे मंगिया मुरादा पांदे सारे तू नाम मादा जप बंदे मंगिया मुरादा पांदे सारे तू नाम मादा जप बंदे जिन्ने कई दे बेड़े पार तारे तू नाम मादा जप बंदे मंगिया मुरादा पांदे सारे तू नाम मादा जप बंदे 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 तू नाम मादा जप तू नाम माता जप बंदे तू नाम माता जप बंदे जयकारा शेरे आली दा बोल सच्चे दरबार की जय कवि भजन पुस्तक ऋषि यशपाल जी जयकारा शेर आली दा बोल सच्चे दरबार की जय होके शेर सवार दर्शन दे माता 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 हमको भीख बार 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 दर्शन दे माता होके शेर सवार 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 दर्शन दे माता लाल लाल टोले वाली माँ ओढ़ के लाल चुनरिया लाल लाल चोले वाली माँ ओढ़ के लाल चुनरिया लाल मगर वाली वाले माँ लाल की आग घबरिया लाल मगर वाली वाले ना लाल की आग घबरिया लाल लाल चोले वाली माँ ओढ़ के लाल चुनरिया हाँ लाल लाल चोले वाली माँ ओढ़ के लाल चुनरिया लाल मगर वाली लाल मंदिर वाली वाले ना लाल की आगे खबरिया तुझको रहा पुकार दर्शन दे माता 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 होके शेर सवार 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 दर्शन दे माता हर पल हर क्षण याद में तेरी गुजरे महारानी हर पल हर क्षण याद में तेरी गुजरे हे महारानी कभी न भूलो तुझको मुझको वर दे दो वरदानी कभी न भूलो तुझको मुझको वर दे दो वरदानी हर पल हर क्षण याद में तेरी गुजरे महारानी हर पल हर क्षण याद में तेरी गुजरे है महारानी कभी ना भूलूं तुझको मुझको वर दे दो वरदानी कभी ना भूलूं तुझको मुझको वर दे दो वरदानी कर दो ये उपकार दर्शन दे माता कर दो ये उपकार दर्शन दे माता कर दो ये उपकार दर्शन दे माता ये उपकार दर्शन दे माता होके शेर सवार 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 दर्शन दे माता
बसने वाली कल्याण करो कल्याणी। रोम रोम में बस जाओ मेरे हे मेरी आद भवानी। रोम रोम में बस जाओ मेरे हे मेरी आद भवानी। कण कण में बसने वाली कल्याण करो कल्याणी। कण कण में बसने वाली कल्याण करो कल्याणी। रोम रोम में बस जाओ मेरे हे मेरी आद भवानी। रोम रोम में बस जाओ मेरे हे मेरी आद भवानी। हो जाए उद्धार दर्शन दे माता। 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 हो के शेर जवान दर्शन दे माता। हो के शेर सवार दर्शन दे माता। हो के शेर सवार दर्शन दे माता। हो के शेर सवार दर्शन दे माता। मैं बिठाए बैठा हूँ मैं तेरी राह में दाते। नैन बिछाए बैठा हूँ मैं तेरी राह में दाती। अब तो आजा बुझ ना जाए जोश की जीवन बाते। अब तो आजा बुझ ना जाए जोश की जीवन बाती। नैन बिछाए बैठा हूँ तेरी राह में दाते। नैन बिछाए बैठा हूँ मैं तेरी राह में दाती। अब तो आजा बुझ ना जाए जोश की जीवन बाती। अब तो आजा बुझ ना जाए जोश की जीवन बाती। जग की पालन हार दर्शन दे माता। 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 हो के शेर सवार दर्शन दे माता। सवार दर्शन दे माता। हो के शेर सवार दर्शन दे माता। हमको भी एक बार दर्शन दे माता। हो हमको भी एक बार दर्शन दे माता। हमको भी एक बार दर्शन दे माता। हमको भी एक बार दर्शन दे माता। हो के शेर सवार दर्शन दे माता। होके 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 शेर सवार दर्शन दे माता। जय कर श्री राम वाली दा बोल सच्चे दरबार की जय। स्वर्ग गण देन मृदंग शंख धेरे नना देर पगे हमाना। कोला हले रा कलता तवस्त विद्या धरे नृत्य कला सुखाय। सचिया जोता वाली माता तेरी सदा ही जय। माँ भगवती की असीम अनुकंपा से ही आप भक्त जनों के सायंकाल की आरती में माँ के दरबार में सत्संग करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। आप बड़े भाग्यशाली ही पुण्यात्मा ही जब भक्तों को इस आरती की परम पवित्र वेला में माँ के चरण बैठ करके माँ भगवती की आराधना करने का पुण्य अर्जित करने का इस जगजन्य जगत माता का आशीर्वाद प्राप्त करने का आप भक्तों का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। माँ भगवती की इसी तरह से भक्तों की कृपा बनी रहे और भगवती के चरणों की सेवा का सौभाग्य सदा सर्वदा आप भक्तों को प्राप्त होता रहे। इस परम पवित्र वेला में आप सभी भक्तों को और जो श्रद्धालु माँ वैष्णो देवी दरबार की आरती को देख रहे हैं उन श्रद्धालुओं को भी माँ वैष्णो देवी की ओर से भूरी भूरी आशीर्वाद। आयुष्मान भवे संतति भाने भवे श्रीमान यशस्वी भवे प्रज्ञा भाने भवे भूर्भूत करणे दाने कनिष्ठो भवे तेजस्वी भवे
भैर गर्भ जलन व्यापार दक्ष भव शिव शंभर पाद पूजन सर्वोपकारी भव मंत्रार्थ सफला संत पूर्ण संत मनोर्थ शत्रुनाम बुद्धिनाशोस्त मित्राणाम देश शरीर वर्चस आयुष्यम आरोग्यम आविदात शुमानम हियति धनं धान्यं पशुं बहुपुत्र लाभं सत्संवत्सरं दीर्घमायुः अस्तु दीर्घमायुः। माँ भगवती आप भक्तों की दीर्घायु करें, आपको सुख समृद्धि प्रदान करें, धन धन्य से समृद्ध करें, सब ओर से आपका मंगल करें, आपकी यात्रा को सार्थक करें। सच्चे दरबार की जय। तभी माँ भगवती की आरती होगी, आप सभी भक्त जन भक्ति भाव से माँ की आरती करेंगे, सब मिलकर बोलना ताली बजाते हुए ओम जय अम्बे गौरी मैया जय श्यामा गौरी मैया जय मंगल करनी मैया जय आनंद करनी तुम को निषद न ध्यावत मैया जी को निषद न ध्यावत हरे ब्रह्मा शिवरी ओम जय अम्बे गौरी
पूर्ण करने वाली माता तेरी सदा ही जय। सच्चे द्रवार की जय। प्रेम से बोलो प्रार्थना करेंगे समर्थ के बोलना ओ देहि सौभाग्यम आरोग्यम देहि सौभाग्यम आरोग्यम देहि मे परमं सुखम देहि मे परमं सुखम रूपं देहि जयं देहि रूपं देहि जयं देहि यशो देहि दुशो जहि यशो देहि दुशो जहि ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुण्डये विच्चे ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुण्डये विच्चे सुखिनः सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तो निरामया सर्वे सन्तो निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत् दुःखभाग् भवेत् शान्तिः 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 बैठे आरती क्रम देखे सुने और मान्य मान मां भगवत का नाम स्मरण करें। आप परम पूज्य पुजारी जी आरती प्रारंभ करते हैं। आप सभी आरती आनंद लीजिए और मां से प्रार्थना कीजिए मां भगवती आप सब भक्तों का मंगल करें। जय माता दी। रत्नेन्द्र जी को वंदना द्वितीय आज गणेश द्वितीय त्रिमरा शारदा आनंदी आनंद करो कल्याणी कल्याण मयाख पर तो सतगढ़ी योजना जान Thank you.
मृगं चक्रवरेषु चापवर्षां चोलम्बजं वेक्षिरासङ्गं सन्दरदिं करिष्णेन सर्वाङ्गभूषाभिरां मेघाश्वमद्रुतिमात्रमार्गदर्शकां सेवे महाकालिकां चापस्तो सविदे हरौ कमलजम् हन्तुं मदौक्ते प्रवम् अच्छा सत्पर्शं करेषु पुरुषम् परमं धनुष्कुण्डिका दण्डं शक्तिमसिन्न धर्म जलजं घण्टां सुरावाजनम् शूलं पादुदर्शने ददति हस्ते प्रसन्नायणां सेवे सेवभर्गनी लक्ष्मी तरोजस्थितां घण्टा शूलालालिशङ्खमुसले चक्रं धनुसायकम् सीता चतुल्याप्रवां गौरी देहसमुद्भवां विरजताम् आधारभूतामा पूर्वा भक्तसरस्वती मनोजे शुभादिदित्याधुनी तुमेव माता च पिता तुमेव त्वमेव विद्यादनं त्वमेव त्वमेव सर्वं महदेव देव शान्ताकारं कुशलशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं सुवाङ्गं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिवज्रानवन्द्यं वन्दे विष्णो भवरं सर्वलोकैकनाथं कृष्णं केशवं रामनाथम् दामोदरं वासुदेवं माधवं गोपिकावल्लभं भारती माइकं श्रीरामचन्द्रं भजे हरे मुरारे मुरारे गोविन्द गोपाल ज्ञानं भजे शरणं भजे विद्यापदे हि भगवन् नमोस्तुते सत्या ज्योता बाली माता तेरी सदा पंचफूला रानी माता तेरी सदा कन्दाबला कन्न भाली माता तेरी सदा कार्य संसार विश्वास वाली माता तेरी सदा कुला चुका मात कन्न भाली माता तेरी सदा गुफा विच निवास कन्न भाली माता तेरी सदा लंकरा भी ठाकुर तेरी सदा बोल सच्चे दरबार की धर्म की धर्म की धर्म की धर्म का धर्म का धर्म का प्राणियों में प्राणियों में प्राणियों में विश्व का विश्व का भारतवर्ष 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 हर हर महादेव बोलो बाबा श्रीधर की जय सनातन धर्म की जय गौ माता जय सच्चे दरबार की जय पूज्य गुरु महाराज की जय पूज्य माता पिता की जय बोलो सच्चे दरबार की जय। आशीर्वाद प्राप्त हो, सबकी मनोकामना पूरी हो, जकारा शरणवादी दा।